गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आपका मेरे चैनल हमारी अपनी कक्षा में स्वागत है। हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे फोनिक साउंड ऑफ लेटर एच। ये कैपिटल लेटर एच है और लेटर एच है, लोअर केस अपर केस। ओके, तो अभी हम लिखना शुरू करते हैं और फिर बाद में हम सीखते हैं एच की फोनिक साउंड क्या होगी। स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन एंड अगेन स्टैंडिंग लाइन। पहले खड़ी रेखा, फिर लेटी हुई रेखा, फिर खड़ी रेखा। ओके, एच फॉर हैंड, एच फॉर हैंड, एच फॉर हिम। ये स्मॉल लेटर एच है। आप स्मॉल लेटर एच को ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसे ऐसे और फिर यहाँ से ऐसे कर सकते हैं। ओके, आपकी मर्जी है, आप कैसे भी लिख सकते हैं। एच फॉर हैट, एच फॉर हेट, एच फॉर हिम। एच की फोनिक साउंड क्या आएगी बच्चों? ह, ह, एच, ह, ह। एच फॉर हैंड, एच फॉर हैट, एच फॉर हिम। फोनिक साउंड क्या आएगी? ह। हार्ट, ह, हार्ट, ह। एच, ह, एच, ह। एच फॉर हैंड, ह, एच, ह, हैंड, ह, हैंड, ह। एच फॉर हैंड, ह। horse, ह, horse, ह। H for horse, ह, horse, ह। H, ह, hat, ह। H for hat, ह। H, ह, hat, ह। H for hand, ह। H, ह, hand, ह। H for hand, ह। प्यारे बच्चों, हमने अपने वीडियो में फोनिक साउंड ऑफ लेटर एच कर लिया है। आई होप आप लोगों को दिए गए एग्जाम्पल से फोनिक साउंड ऑफ लेटर एच समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।